नमस्कार, मैं पुष्पिता अवस्थी नीदरलैंड से। कविता का शीर्षक है गदराई हुई नदी। खूब भरी पूरी नदी, उसके लिए हिंदी में शब्द है गदराई हुई। गदराई हुई नदी, तुम्हें अवतरित करती हूँ स्मृतियों की देह में। तुम्हें अवतरित करती हूँ स्मृतियों की देह में, जहां से प्रवेश करते हो तुम मेरे सर्वांग में। जहां से प्रवेश करते हो तुम मेरे सर्वांग में। तुम्हें अवतरित करती हूँ स्मृतियों की देह में, जहां से प्रवेश करते हो तुम मेरे सर्वांग में। सूर्य रश्मियां चिड़ियों की तरह गुनगुनाने लगती हैं अनोखे शब्द कहीं भीतर से भीतर तक। सूर्य रश्मियां चिड़ियों की तरह गुनगुनाने लगती हैं अनोखे शब्द कहीं भीतर से भीतर तक। अनुभूति में उतरने लगती है ऊष्म तासीर। अनुभूति में उतरने लगती है ऊष्म तासीर। पूरी संजीदगी के साथ, पूरी संजीदगी के साथ। भोर होने से पहले ही महसूस होते हैं अजोरे के कुछ वे शब्द तुम्हारी हथेली सरीखे अपने कंधे पर। भोर होने से पहले ही महसूस होते हैं अजोरे के कुछ वे शब्द तुम्हारी हथेली सरीखे अपने कंधों पर, जो अपने स्पर्श में रचते हैं विश्वास की भाषा। जो अपने स्पर्श में रचते हैं विश्वास की भाषा। पीठ पर नई इबारत निर्मल अलिखित थी। पीठ पर नई इबारत निर्मल अलिखित थी। संवेदनाओं की पोरों से अनुभव होते हो तुम। संवेदनाओं की पोरों से अनुभव होते हो तुम। मुझ में ही उतरे हुए, जैसे धूप, बरखा, ऋतुएं और उनकी सुगंध अपनी तासीर के साथ। संवेदनाओं की पोरों से कि अनुभव होते हो तुम, मुझ में ही उतरे हुए, जैसे धूप, बरखा, ऋतुएं और उनकी सुगंध अपनी तासीर के साथ। ऐसे में स्मृतियों में तुम्हारे प्रतिबिंब के उझकते ही मैं महानदी हो जाती हूँ अमेजन सरीखी। ऐसे में स्मृतियों में तुम्हारे प्रतिबिंब के उझकते ही मैं महानदी हो जाती हूँ अमेजन सरीखी। प्रवाहित होने लगता है मुझ में जीवन। प्रवाहित होने लगता है मुझ में जीवन। तुम्हारी बाहों के दोनों तटों के बीच, तुम्हारी बाहों की दोनों तटों के बीच मैं उठने लगती हूँ देह की सतह से। मैं उठने लगती हूँ देह की सतह से, गदराई हुई नदी की तरह। गदराई हुई नदी की तरह। एक बार फिर से, संवेदनाओं की पोरों से कि अनुभव होते हो तुम, मुझ में ही उतरे हुए, जैसे धूप, बरखा, ऋतुएं और उनकी सुगंध अपनी तासीर के साथ। ऐसे में स्मृतियों में तुम्हारे प्रतिबिंब के उजगते ही मैं महानदी हो जाती हूँ अमेजन सरीखी। प्रवाहित होने लगता है मुझ में जीवन। तुम्हारी दोनों बाहों के तटों बीच मैं उठने लगती हूँ अपनी देह की सतह से, गदराई हुई नदी की तरह। गदराई हुई नदी की तरह। और यही कविता का शीर्षक है। दूसरी कविता है अपनापन, जो सबके पास होता है और कितना भी हो पर इससे मन नहीं भरता। अपनापन। तुम्हारी मुट्ठी में है मेरी हथेलियां। तुम्हारी मुट्ठी में है मेरी हथेलियां, बर्लिन शहर के बीच ढही हुई दीवार के बाद जैसे। तुम्हारी मुट्ठी में है मेरी हथेलियां, बर्लिन शहर के बीच ढही हुई दीवार के बाद जैसे। सांझ की नीलाई के साथ आंखों में समाता है तुम्हारा चेहरा। सांझ की नीलाई के साथ आंखों में समाता है तुम्हारा चेहरा। द्वितीय विश्व युद्ध बाद बसे हुए बर्लिन शहर की मुस्कुराहट की तरह। सांझ की नीलाई के साथ आंखों में समाता है तुम्हारा चेहरा। द्वितीय विश्व युद्ध बाद बसे हुए बर्लिन शहर की मुस्कुराहट की तरह। मुझे चूमते हुए तुम्हारे अधर जैसे सोखते हैं
इतिहास और शब्दकोश से अर्थ की गहरी जड़ें जो सोई हुई हैं विश्व युद्धों के इतिहास में। मुझे चूमते हुए तुम्हारे अधर जैसे सोखते हैं इतिहास और शब्दकोश से अर्थ की गहरी जड़ें जो सोई हुई हैं विश्व युद्धों के इतिहास में। ऋग्वेद की ऋचाओं में, उपनिषद, पुराण और जातक कथाओं के अर्थ सूत्रों में, ऋग्वेद की ऋचाओं में, उपनिषद, पुराण और जातक कथाओं के अर्थ सूत्रों में तुम्हारी मुट्ठी अक्सर छूट जाती है मेरी हथेली में। तुम्हारी मुट्ठी अक्सर छूट जाती है मेरी हथेली में, विश्व के अनकहे संकटों को कहने के लिए, विश्व के अनकहे संकटों को कहने के लिए जिन्हें गहरी रात गए आंखें पढ़ती हैं अपनी ही हथेली में, जिन्हें गहरी रात गए आंखें पढ़ती हैं अपनी ही हथेली में, जिसमें तुम्हारी हथेली ने रचा है अनरचा इतिहास, जिसमें तुम्हारी हथेली ने रचा है अनरचा इतिहास। तुम्हारी अनुपस्थिति को रोकती हूँ शब्दों में, तुम्हारी अनुपस्थिति को रोकती हूँ शब्दों में, तुम्हारे शब्द बीजों से उगाती हूँ कविता की फसल, तुम्हारे शब्द बीजों से उगाती हूँ जीवन की फसल। प्रेम और आज के समय के लिए जो मेरे खालीपन को खलियान में तब्दील कर सकें, प्रेम और आज के समय के लिए जो मेरे खालीपन को खलिहान में तब्दील कर सकें। ईश्वर प्रतिमा पर चढ़ा हुआ पुष्पहार कभी आ जाता है जैसे हथेलियों में चरम सौभाग्य की तरह। ईश्वर प्रतिमा पर चढ़ा हुआ पुष्पहार कभी आ जाता है जैसे हथेलियों में चरम सौभाग्य सुख की तरह। वैसे ही तुम्हारी आंखें सर्वस्व सौंपती हैं अपनी तरह।